इसके अंदर काजू मखाना तमाम चीजें शामिल होती हैं ये सूखा है गीला नहीं है सूखा हाथों में नहीं, नहीं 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 नहीं, असल में या तो आप सिर्फ खाती हैं बनाती नहीं है इसको बनाने में हाथों में छाले पड़ जाते हैं तो ऐसे भी लोग होते हैं जो डिस्टर्ब करने वाले होते हैं अल्लाह हिदायत दे चैनल खास और आम की टीम आपसे आपके दिल की किसी कारोबार की या माशरे के फायदेमंद मशोरों की हासिल करना चाहती है अगर आप हमसे राबा करना चाहें और किसी जायज मकसद के तहत वीडियो बनवाना चाहें तो हमसे कर सकते हैं अपनी वीडियो बनवाने के लिए इस नंबर पर व्हाट्सअप करें शुक्रिया वालेकुम नाजरीन आज हम मौजूद हैं लज्जत, होममेड फूड आइए यहाँ पर बहुत ज़बरदस्त ज़बरदस्त चीज़ें हम देखते हैं और हम आपको रिव्यू भी कराएंगे। और चीज़ों के प्राइस भी बताएंगे। इनकी होम डिलीवरी ये सिलसिला चलता है ये घर में चीज़ें बनाई जाती हैं इनकी वालिदा ये ख़ुद घर के अंदर बनाती हैं और आप ऑनलाइन इस चीज़ को ऑर्डर कर सकते हैं आइए हमारे साथ तो व्यूअर्स हम यहाँ लज्जत फूड पर मौजूद हैं ये होममेड फूड बताया जा रहा है दिखने में भी ये बड़ा जबरदस्त लग रहा है और घर जैसा ये चीजें नजर आ रही हैं तो आए भाई से हम बात करते हैं अस्सलाम वालेकुम सलाम जी हमारी कोई तो शॉप नहीं है तरीके है। से लोग रात फेसबुक पेज और हमारा व्हाट्सएप के थ्रू जो है आप हमारे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं ये उसका व्हाट्सएप नंबर है और हमारे फेसबुक पेज है इसके थ्रू हम हमसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं और बाकी तमाम चीजें इसके अंदर घर की बने हुए मीठे और रिवायती जो आपके खाने होते हैं वो तमाम चीजें आपको इसके अंदर मिल जाएंगी हमारी जो स्पेशलिटी है वो हमारी चने की दाल की हलवे की है का... थोड़ा खोल के मैं दिखाना चाहूंगा को ये देखिए जी ये वो हलवा है जो एक अरसे दराज से हम लोग घरों में पका के और खाते आ रहे हैं और इसका अब रुझान खत्म होता जा रहा है क्योंकि ये चीजें बनाने में बहुत ज्यादा मेहनत लगती है आज की जो खतान है इतनी मेहनत ये कायल नहीं है तो पुरानी जो खतान है वो मेहनत करती थी तो आपकी वालिदा गालिबन वालिदा ये वाल बिल्कुल वाली तो आपकी वालिदा अभी भी ये पका रही है तो हमें इस चीज से मुस्तफ होना चाहिए जी बिल्कुल होना चाहिए और क्या क्या चीज है और और इसके अलावा हमारे पास सांख होती है खजूरी होती है ये नमकीन होती है सांख जो है खजूरी जो हमारी मीठी होती है बेसन और चीनी ये गुलगुले टाइप का लग रहा है मुझे नहीं गुलगुले नहीं है डिफरेंट चीज है ये, ये थोड़ी सी हार्ड हो गई ये खजूरी के लाते हैं होता मिठाई है। जी होटा मिठाई ये और बाकी हमारे पास ये कुरे का हलवा है इसके अंदर काजू मखाना तमाम चीजें शामिल होती हैं और इसके अलावा शामी कबाब उसके सैंडविच आलू के सैंडविच ये क्या है कौन सा ये कबाब शामी है, कबाब है बीफ के शामी कबाब है चटनी और ये ये चटनी ये तो घर की होगी हो और कैच़प कैच़प ये जो है शंगरीला वालों का हम लोग में जो ब्रांड ब्रांड यूज यूज करते हैं हैं कर रहे हम कोई ऐसी चीज जो लोकल यूज होती है हम उसको इस्तेमाल नहीं करते हम तमाम चीजें हाइजेनिक और साफ सुथरी इस्तेमाल कर लोग परेशान होते हैं रोडो पर जाते हैं होटलों का खाना खाते है फिर पेट पकड़ के हॉस्पिटल के बड़े बड़े बिल देते हैं तो आइए यहाँ पर होम चीजें चल रही है ऑनलाइन इनकी वेबसाइट का भी विजिट कर सकते हैं फेसबुक पे व्हाट्सएप पे ऑर्डर दे सकते हैं नंबर मैं आपको देता हूं जीरो थ्री वन सिक्स डबल टू फोर फाइव टू डबल सिक्स आप नंबर सेव कर लीजिए इनसे रब्ता कीजिए पूरे कराची में आप कहीं पे भी पहुंचा पहुंचे पूरे हैं? कराची में इवन के आउट ऑफ कराची भी हम डिलीवर करते हैं आउट ऑफ कराची भी डिलीवर कर सकते हैं आउट ऑफ कराची अगर इस्लामाबाद कोई मंगाएगा तो ये तो चीज़ों की तो तरतीबी आउट हो जाएगी नो तरतीब कोई आउट नहीं होगी ये इसका बेसिकली टाइम जो होता है वो कम से कम भी तीन हफ्ते का होता है सही है ये, ये हो गया वो हो गया वो हो गया मगर चीज हमारे पास अच्छा। ऐसी होती है उसकी बॉक्सिंग पैकेजिंग ऐसे होती है की कि किसी चीज को कोई नुकसान नहीं होता नहीं। किसी चीज का कोई टेस्ट आउट नहीं होता आप, कोई उसकी चले तो कोई भी चीज ऐसी नहीं होती जिसमें कोई अभी तक हमें कोई शिकायत नहीं मिली है कि अगर बाहर भी भेजी है तो कोई मसला है असल चीज पे हम आ जाते हैं ना अब क्योंकि अब लोग ये कहते हैं यार घर के खाने को ऑर्डर देते हैं तो महंगा बहुत पड़ता है तो कीमत क्या है देखिए चने की दाल का हलवा जो है वो आपको पड़ेगा तेरह सौ रुपये किलो है सही है इसके अंदर आपको ढाई सौ ग्राम आधा किलो डिफरेंट उसमें भी मिल जाएगा और इवन की अगर कोई हमें ज़्यादा ऑर्डर देता है पाँच किलो छः किलो तो हम उसको डिलीवरी भी फ्री कर देते हैं वैसे जो डिलीवरी हमारी बाइके के थ्रू होती है तो बाइके की जो पेमेंट होगी वो ज़ाहिर सत्या कस्टमर करता है हम हमसे हलवे के चार्जेस लेते हैं इसके अलावा बेसन का हलवा है सूजी का हलवा उसकी प्राइसिस जो है वो तेरह सौ बारह सौ आठ सौ रुपए इसी तरह जैसी चीज़ है उसके हिसाब से वेरी करिए बहुत कोई एक्सपेंसिव नहीं है और हमारे कोई फिक्स प्राइस नहीं है अच्छा खाने पीने में जो आपके पास कुछ है ऐसा आइटम जो रोटी या बिरयानी टाइप की कोई चीज़ नहीं बेसिकली हम लोग ज्यादातर ये चीजें नहीं बनाते हैं हम वो चीजें बनाते हैं जो लोगों के घर में अब नहीं बनती घर में नहीं बनती नहीं और, और रख के बंदा भूख के टाइम पे गुजारा करने के लिए और खाने में ज्यादा स्नैक्स होते हैं हमारे पास तो हम लोग खाने की ऐसी कोई नहीं शामी है शामी कबाब हमने पहली दफा जो है इवेंट के अंदर इंट्रोड्यूस किया है इनशाला इस पे भी और ये दही बड़े होते हैं सही है जैसे आप मीठी दही फुलकी खाते हैं उसी तरह ये दही होते हैं नमकीन होते हैं इसकी जो खासियत है इसकी चटनी की है तो ये चटनी के बगैर इसका टेस्ट मजे का नहीं होता चीजें हमारे सामने मौजूद है हम इसको चखेंगे और फिर आपको बताएंगे की ये चीज खाने में कैसी है तो ये सबसे पहले तो मैं उसी हलवे पे आ जाता हूँ भाई ये हलवा मेरी वालिदा बहुत मेहनत से और बहुत शौक से बनाती थी और मुझे सूजी का हलवा भी यहाँ नजर आ रहा है जो हमारे उस वक्त शायद मेरी नजरों से नहीं गुजरा है सूजी का ही हलवा है ना भाई ये सूजी का हलवा में तो बनाने में हाथों में छाले वगैरह भी पड़ जाते हैं ये सूखा है गीला नहीं है सूखा हाथों में नहीं नहीं नहीं, नहीं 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 नहीं, असल में या तो आप सिर्फ खाती है बनाती नहीं है बस यही वजह है ये अच्छा हो गया पता चल गया वीडियो में व्यूवर्स को अच्छा तो ये सूजी का जो हलवा है ये बड़ी मेहनत से बनाया जाता है इसको बनाने में हाथों में छाले पड़ जाते हैं ये बहुत तेजी से खुश्क हो जाता है और जैसा होता है वो अपनी शक्ल वैसे ही बना लेता है तो इसको जल्दी जल्दी फैलाना पड़ता है ऐसे ही है भाई ऐसे देखा है बिल्कुल, है? है। बिल्कुल अपने है। अपने अपनी अम्मी को बनाते हुए ये देखिए इसको लगे रहना पड़ता है वरना अगर ये चिपक जाए तो बहुत जल्दी खराब भी हो जाता है और ये हाथ में भी चिपक जाता है छाले पड़ जाते हैं खातून कह रही थी बड़ी जल्दी जो है वो बन जाता है इसमें क्या मुश्किल है तो फिर आखिर में पता ये चला कि खातून ना बनाती है ना खाती हैं तो ऐसे भी लोग होते हैं जो डिस्टर्ब करने वाले होते हैं अल्लाह ताला हिदायत दे तो ये हम सूजी का हलवा पहले खाएंगे भाई इसमें कोई शक नहीं है वालिदा के हाथों का जायका महसूस हो रहा है बहुत मजेदार है और सूजी के हलवे के बाद ये है चने की दाल का हलवा और चने की दाल के हलवे को भी हम चखते हैं भाई ये वैसे ही है जैसे हम अरसे दरबार से खाते हुए आ रहे हैं बिल्कुल वैसे ही है हमारे घरों में तो जो है वो नमक पारे की शक्ल में बनता है और ये चीज आपने नाम क्या बताया था इसका खुजूरी ये खजूरी जो भाई ने बताया था इस खजूरी को भी चखते हैं हाँ ये गुलगुला नहीं है भाई ये गुलगुले नहीं है भाई ये खा के देख लिया हमने ये देखने में ऐसा है मगर जो भाई बता रहे थे खजूरी ये कुछ अलग है ये आपने खुद इंट्रोड्यूस कराई है या पहले से चल रही है नहीं ये एक चीज पुरानी है कोई नई चीज नहीं है ये बेसिकली इंडिया से चलती हुई आ रही है जो तो पुराना इंडिया से लोग यहाँ आने के बाद मेरी जो नानी थी वो ये बनाती थी उनसे फिर अम्मी ने बनाना शुरू किया और अलहमद वही वाला टेस्ट जो है उनके हाथों में भी है माशाल्लाह माशा पारे कितना नमक कहते, कहते पारे जैसा नहीं है नमक पारे से मिलता जुलता टेस्ट आ रहा है और ये भी बड़ा क्रिस्पी क्रिस्पी सा है और बड़ा मजा आ रहा है ये नमकीन है और ये क्या चीज है भाई का हलवा है इसको भी हम ट्राई करते हैं और आपको बताते हैं कि ये पहले कुछ चीजें थोड़ी सी हलक से नीचे उतर जाएं छा गया भाई मजा आ गया और छा गया ये वाला तो ऑर्डर आप पहली फुर्सत में करें इसकी प्राइस बताएं इसकी प्राइस जो है अगर आप ये वाला बॉक्स पूरा लेते हैं जो 250 फिफ्टी ग्राम का होगा वो आपको पड़ेगा फोर हंड्रेड का इसके अलावा अगर इसका फोर हंड्रेड वाला लेंगे वो आपको 600 रुपीस पड़ेगा और अगर आप इसको किलो में लेते हैं तो सोलह सौ रूपए किलो पड़ेगा तो यहाँ रबा जरूर करें ये ऑनलाइन आपको स्क्रीन पे नंबर दिया जा रहा है आप इस नंबर पे रब्ता करें और ऑर्डर दें एक बार भाई के कहने पे ऑर्डर दे के देखें आपके पैसे इनशाला जया नहीं होंगे मिलेंगे इनशाला किसी और नेक्स्ट वीडियो में अपना बहुत सारे ख्याल रखिएगा हमें दुआओं में याद रखिएगा असल वरहमतुल्लि वरकत